सुबह कई जगहों पर तेज बारिश हुई। सेंट्रल रेलवे 10 से 15 मिनट देरी से। बीती रात से मुंबई का मौसम बिगड़ा हुआ नजर आ रहा है। तेज हवाओं के साथ रुक रुक कर बारिश हुई थी। आज सुबह से मुंबई में बादल छाए हुए हैं और कई जगह पर रुक रुक कर तेज बारिश हो रही है। मौसम के जानकारों का कहना है कि आज मुंबई में दिन भर ऐसे ही मौसम सुहाना रहेगा। आज 7 मई की सुबह 10 बजे तक सेंट्रल रेलवे के फास्ट ट्रेन 10 मिनट और स्लो ट्रेन 15 मिनट देरी से चल रही है। वेस्टर्न लोकल ट्रेन की बात करें तो फास्ट ट्रेन 4 से 5 मिनट और स्लो ट्रेन टाइम पर ही चल रही है।